दोस्तों ये इस टाइम है एथर की लेटेस्ट रिश्ता और इसका पहली बार मैं टेस्ट ड्राइव ले रहा हूँ और एक्चुअली में पहली बार ही मैं एक एथर की स्कूटर को प्रॉपरली चला हूँ। वैसे 450X चलाया हुआ है, अभी इसमें 450X से एक बड़ी अलग चीज़ देखने को मिल रही है। जब मैं फुल एक्सेलरेटर दे रहा हूँ ना भाई, तो बहुत हाई आवाज़ आ रही है, बहुत ऊंची आवाज़ आ रही है मोटर की। अभी सुनना, लिटरली अलग वाइब आती है, ऐसे फील होता है जैसे सुपर सोनिक वाली।